Hi guys, hope all of you are doing well. Good evening, Sat Sri Akaal, Ram Ram. Kaise hai sab? Hi, I am Dr. Rumi Bhatia. So, let us talk today on a wonderful trending topic, but let us wait for a few people to join in. Let us have some audience. Okay, people are coming. Okay, hi. Sorry, I got almost like 30-40 seconds late. Hi Mohit, hi Aniket. Hi Monu, hi Akash. Hi Mohit Kapoor, okay, hi. Okay, and who else is there? Hi Prateek. Okay, thank you for the hearts. Okay, hi Rahul. Okay, hi Nitish. Hi Vicky. Okay, I think I should have restricted someone. That's fine. Chalo, no problems. Anyways, okay. Hi Abhishek. Hi Jitinder. How are you? Hi mom. My mom is also there. Dad is also there. Hi. So many hearts. Thank you. Thank you for so many hearts. Okay. Hi Dhruv. Hi Shami. Okay, thank you Aniket for the lovely compliment. Thank you Monu. Yeah, eyes okay. You can have pretty eyes. Lenses laga liya karo. Okay. Hi Dilip. Okay, lots of waves. Very well. Hi. Acha ji, Sat Sri Akaal. आपने हमको फॉलो नहीं किया. सॉरी, समटाइम्स माय मैसेंजर इज ऑपरेटेड बाय माय पीआर फ्रेंड्स, सो समटाइम्स आई रियली डोंट गेट टू नो कि कौन फॉलो हुआ कि और नहीं हुआ. आई विल डेफिनेटली लुक इनटू इट. हाय विनोद, हाउ आर यू? ओके. हाय राहुल पुरी, हाउ आर यू? हाय अभिषेक. सो आई थिंक वी हैव अ लॉट ऑफ पीपल कमिंग इन. What's the time? It's 7 past. Okay, 5. Okay, and Ram two नहीं है, Ram Tom है. RUMTOM. Okay, cool. So I think we should start with today's topic. So do you guys have any idea what we are here to talk on? Hi Amit, how are you? Hi Nox Khan. Okay, thank you so much for such lovely compliments. Okay. I was a little dicey. I'm looking pretty or not today. I had lot of work, office ka, hospital ka. So I was little dicey and I have not slept well. Corona. Yes, Mohit knows the exact topic. I thought sirf ke the bas aise hi, matlab kisi ko pata hi nahi hai. Santoor wali mummy. Oh God. So aap bhi ban sakte ho santoor wale papa. Kuch nahi karna. Just take care of your diet and you'll look really good. Yeah, seriously. Trust me. Trust me on that. Hi Baljinder, how are you? अच्छा, एज तो वैसे मुझे बता देना, तुम्हारे घर में तुम्हारी बहनें भी बता दें यार तुम्हें एज. दैट्स अ वेरी बैड क्वेश्चन. हु हैज पुट दिस? अनॉक्स खान कहे थे. कोई नहीं बताता एज अपनी. बैड क्वेश्चन. ओके, या मेरा एक्चुअली वो कहते हैं ना, चाइल्ड मैरिज हुई है. चलो जोक्स अपार्ट, लेट अस गेट ऑन टू द सीरियस नोट. हाई रिचर्ड, लॉट ऑफ पीपल हैव जॉइंड इन. आई थिंक वी कैन स्टार्ट. Thanks Vinod for the lovely compliments. So today we are talking on living with corona. Living with corona? Silly topic? No, it's the most trending topic and we really need to know about it. Living with corona. Hi Nabeer, how are you? Hi Hari, hi. Okay, thank you Dilip. if you believe so. Thank you. Anyways, living with corona. So living with corona, what is it all about? What is corona? Everyone knows it aajkal to. Everyone has googled it very well. Hi Maninder, how are you? Okay. So, the thing is, corona is what? In our MBBS days, I really remember studying about it. It was a very chota sa topic in our pathology ki book. Bahut hi chota sa topic. And unimportant topic. Kabhi exam mein bhi nahi aaya. Never. Because it was never an active disease that time. बस तो कैसे हो गया एकदम सडनली. सबसे छोटा पैराग्राफ था, आई स्टिल रिमेंबर इन माई बुक ऑफ पैथोलॉजी.
बिकॉज ये सिर्फ एनिमल्स में होता था, कहाँ से ह्यूमन बींग्स में आया, पीपल एक्चुअली हैव नो क्लू अबाउट इट. मोस्ट ऑफ द साइंटिस्ट आर रियली क्लूलेस अबाउट इट कि एनिमल्स से कैसे आया, दैट्स व्हाट दे से. बट इट्स एनिमल ट्रांसमिशन और व्हाट एल्स इट इज, और इट्स अ बायोफेयर, नोबडी इज श्योर ऑफ इट. बट देर आर मेनी थ्योरीज, देर आर मेनी इंटर्न्स के आप देखोगे, आप अगर गूगल करो, देर आर लॉट ऑफ इंटर्न्स हु हैव गिवन देयर नॉलेज ऑन दिस, जो एक्चुअली में उस चाइनीज प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे. बट ठीक है, नाउ वॉट टू डू, पास्ट एंड हिस्ट्री, एंड हिस्ट्री वॉट डू यू कॉल दैट, क्या करेंगे अकबर के राज को देख के कि कैसे हुआ. वॉट इज इम्पॉर्टेंट, हाउ टू लिव विद इट, हाउ डू वी हैव टू डील विद टुडेज सिचुएशन. सो कोरोना हैज टू लिव विद इट, हमारे साथ ही चलना है इसने. सो वॉट इज द थिंग वी हैव टू डू, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज डोंट पैनिक, प्लीज डोंट पैनिक. पैनिक करने से कुछ नहीं होगा. People are fooled, they are leaving because of this topic. Oh, really? It's their call, man. Totally. Seriously. Because जब हम बाद में सुनते हैं कि हमारे चार घर दूर उस पड़ोसी को कोरोना हो गया, आपको कुछ पता तो होता नहीं, आप तो उससे तीन चार दिन पहले ही मिले थे. कैसे? इट्स इंपॉर्टेंट. अगर आपको पता होगा तो मे बी आप किसी को कुछ अपडेट कर सकते हैं. पॉडकास्ट सुनने में मजा आता है, जैसे यूट्यूब देखने में मजा आता है, तो लॉजिक वाली बात सुन लेनी चाहिए, आई थिंक. So anyways, so most important is just don't panic, don't create any panic about it. है disease है, बहुत बीमारियां हैं दुनिया में, ये भी एक disease है, अभी तक incurable है because obviously we don't have a vaccine for it. So जैसे ही vaccine बनेगी things would be better. But vaccine बने या ना बने, अब इतना spread हो गया है ये कि herd immunity, अगर आपने सुना होगा, herd immunity बनेगी. That means अगर if one person around you dies, तो that means 400 लोग जो हैं उससे बचेंगे, रिकवर होंगे. इट्स अ बैड नोशन टू थिंक, बट यही एक ट्रूथ है एज पर मेनी मेनी सीनियर फिजिशियंस एंड सीनियर डॉक्टर्स जो करेक्टली ये रिपोर्ट कर रहे हैं. सो हर्ड इम्यूनिटी इंडियंस में तो बहुत आराम से बनेगी. वी आर फॉन्ड ऑफ ईटिंग एनीथिंग. हाय विजेता, हाउ आर यू? हाय हाय उत्सव, हाउ आर यू? सो बेसिकली यू ऑल नो, मोस्ट ऑफ यू नो कि ये फैलता कैसे है. सो मोस्टली आप खुद ही जिम्मेदार होंगे इन्फेक्शन कैच करने के, बिकॉज ऑफ योर ओन हैंड्स. ये हाथ, प्यारे प्यारे आपके सुंदर सुंदर हाथ जो हैं, आपको बीमार करने के लिए काफी हैं, आपको किसी और की जरूरत नहीं है इसके लिए. आई रियली मीन इट. हाय विनीत, हाउ आर यू? हाय जसन, हाउ आर यू? सो ओके, हाय मिस्टर पाटिल, ओके ओके, हाय मिस्टर सिंह. सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज प्लीज वॉश योर हैंड्स और सैनिटाइज योर हैंड्स. क्या लगता है, सैनिटाइजर गंदा है, हाथ खराब हो जाते हैं? आई एम लिसनिंग टू पीपल, माई ओन फ्रेंड्स हु आर नॉट फ्रॉम द मेडिकल बैकग्राउंड. यार स्किन बहुत खराब हो जाती है सैनिटाइजर लगा के, या मेरी तो स्किन बहुत ड्राई रहना शुरू हो गई है, ऐसे है वैसे है. पीपल आर टेकिंग आउट नुक्स. प्लीज नुक्स मत निकालें, प्रॉब्लम्स मत निकालें सैनिटाइजर में. वेन एवर यू आर प्लानिंग टू मूव आउट, जैसे अनलॉक वन हो गया है 1.0, तो आप मूव आउट कर रहे होंगे. पहले तो सिर्फ ग्रॉसरीज ही दे रहे थे, अब आप लोग शायद, हाय सर, हाउ यू प्रशांत सर, हाय गोल्डी सिंह, हाय साहिल, हाय भरत, हाय मिस्टर फारूक. सो एज आई वाज सेइंग, सो वॉश योर हैंड्स एंड सैनिटाइज योर हैंड्स. सैनिटाइजर मस्ट हैव 60% अल्कोहल, ऐसे ही मतलब जस्ट डोंट बाय एनीथिंग. थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर द एप्रिसिएशन. सो प्रशांत सर इज ऑल्सो हियर, ही इज माई मेंटर फ्रॉम क्रिएटिविटर्स. सो थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग इन सर. एनी हाउस, सो बेसिक थिंग इज वॉश योर हैंड्स. आपने पढ़ा होगा, आपने सुना होगा WHO की गाइडलाइंस में 20 seconds तक, ज्यादा लंबा टाइम नहीं, इतना टाइम तो आप इधर से उधर मुड़ के देखने में लगा देते होंगे शायद. वॉश योर हैंड्स प्रॉपरली, एवरी क्रीज एंड कॉर्नर ऑफ योर हैंड प्रॉपरली, योर नकल्स, योर रिस्ट, एवरी पार्ट. हाई मिस्टर भारद्वाज, हाउ आर यू? हाई जीवन, हाई. सो ओके, सो जस्ट कीप योर हैंड्स रियली नीट एंड टाइडी. एंड इफ यू आर अ गर्ल, you have good nails and stuff like that, please इनके अंदर भी सफाई करना जरूरी है. keep your hands properly clean. any soap, it's anything, Lifebuoy, Santoor, Dettol, anything you like, just use a soap for 20 seconds and that is good enough. hi Vikram, how are you? so basically, and if you don't want to use a sanitizer, okay, 90% of the times you can use a soap, hand wash use करो आप, बहुत अच्छी बात है. पर जब आप बाहर move करें, please कीप अ रिफिल वाला सैनिटाइजर का छोटा सा, दिस थिंग, नॉट सच बिग सैनिटाइजर्स विच यू कैन एक्चुअली पुट इन योर पॉकेट. मेल हो फीमेल हो, इतना सा स्मॉल सा सैनिटाइजर आता है एंड इट इज रिफिल,
it's very easy. Just refill it and carry it along wherever you go. And please sanitize your hands every time. कहाँ जाते हैं हम आजकल अनलॉक हो गया है तो कहाँ जा रहे हैं? घर से काम पे जाना शुरू करा. I think 50-60% people have started going to their shops or their work and everything. So, hi Mr. Babu, how are you? Hi Kamal, how are you? Okay, thanks. So, anyways, I'm good, sir. Thank you. So, क्या करेंगे? घर से कहाँ जाते हैं? काम पे जाते हैं? किस में जाते हैं? कार में जाते हैं, व्हीकल पे जाते हैं, अपने जिस पे भी जाते हैं. प्लीज डोंट फॉरगेट टू सैनिटाइज योर क्या गाड़ी का हैंडल. क्यों जरूरी है स्टेयरिंग व्हील? क्यों जरूरी है? आई एम वेरी श्योर आपने कार वॉश वाला बंदा रखा होगा. समबडी कम्स एंड क्लीन्स योर कार एंड वी डोंट नो वेयर ही इज कमिंग फ्रॉम. सो मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जो हम सोचते हैं कि मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं, मैं तो कहीं गया ही नहीं, मैंने तो अपना बहुत ध्यान रखा, मैं तो आई एम जस्ट गोइंग फ्रॉम वर्क टू माई होम एंड होम टू वर्क. वॉट हैपन? योर कार इज अ वेरी मेजर सोर्स ऑफ इन्फेक्शन एज पर द रिसेंट गाइडलाइंस बिकॉज समबडी एल्स इज क्लीनिंग योर कार. या तो गाड़ी खुद धो, और अगर गाड़ी खुद नहीं धुलती है तो ऑब्वियसली प्लीज सैनिटाइज द एरियाज यू एक्चुअली यूज योर गियर्स. इफ यू हैव अ ड्राइवर देन इन दैट केस प्लीज ऑल द टाइम एज पर द लेटेस्ट गाइडलाइन वेयर योर मास्क, आस्क हिम टू वेयर हिज मास्क. अगर आपका नहीं सकता बिना ड्राइवर के, सो दैट इज द अदर ऑप्शन. देन ट्राई नॉट टू टच योर कार. पर क्या करोगे? कार का हैंडल तो ओपन करोगे ना. आस्क योर ड्राइवर टू डू इट. दैट्स अ वेरी मेजर सोर्स ऑफ इन्फेक्शन वी आर एक्चुअली एनकाउंटरिंग इन नॉर्दर्न साइड में. पंजाब में जितने केसेस आए हैं एज पर द रिसेंट गाइडलाइंस आई वाज स्टडिंग, फ्यू केसेस हैव ट्रैवल. द रेस्ट से कि हमारा तो इतना कॉन्टैक्ट नहीं हुआ, हम तो मिले नहीं, बस हम तो उनके साथ गाड़ी में ही बैठ के आए थे, हमने तो उनको गाड़ी से बस विदा ही किया था. ओके, पैरेट होगा. कितना बोलती हूँ? बहुत बोलती हूँ यार, मैं बहुत बहुत बोलती हूँ, तभी तो डॉक्टर बन गई. बोलती ना होती तो ऐसे कोई किसी को ट्रस्ट करता है? इट्स अ वेरी गुड स्किल. वैसे थैंक यू, योर नेम इज मिस्टर महाजन. ओके थैंक्स. ओके, सो प्लीज बी केयरफुल, कीप योर कार क्लीन. एंड नाउ लेट्स कम बैक टू द नेक्स्ट टॉपिक, द सेम टॉपिक ऑलमोस्ट. कीप ऑल योर सर्फेसिस क्लीन. सेकेंड सोर्स ऑफ इन्फेक्शन कहाँ से आ रहा है? योर मेड्स आर कमिंग टू योर हाउसेज, योर ड्राइवर्स आर कमिंग टू योर हाउसेज. मे बी आपने ट्यूशन की टीचर्स लगा ली हो अपने बच्चों के लिए. क्या करें? सिर्फ और सिर्फ एक सिंपल सा काम, अपने डोर नॉब्स को, अपने गेट नॉब्स को प्लीज क्लीन रखें. हाय गुरप्रीत, हाउ आर यू? हाय अजय राठौर, हाउ आर यू? हाय रोहन, हाय हाय रिचर्ड. सो बेसिकली यू रियली नीड टू कीप योर डोर नॉब्स क्लीन. अब आप सोच रहे होंगे सैनिटाइजर ही मारते रहे क्या सारा दिन? इट्स वेरी एक्सपेंसिव. ओके, मेक वन एट योर होम. कुछ भी नहीं करना, यूट्यूब करो, देखो. इट्स वेरी सिंपल. Just put a little amount of sanitizer, little amount of water into it. Just dilute it and spray it. कुछ ऐसा difficult नहीं है. अगर आपको smell से problem है तो उसमें rose water डाल दो, उसमें कोई और essence डाल दो जो आपको अच्छा लगता है. So, hi Dr. Rohan. अच्छा, okay, you are from Breach Candy Hospital. Hi. Okay, I'm sorry, I've never interacted with you before. Okay. So basically, दिस इज वॉट वी हैव टू डू फॉर द होम केयर. मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, आपको दरवाजों के नॉब्स, अपने गेट नॉब्स, बेसिकली आप इन्फेक्शन अगर किसी और से नहीं मिल रहे तो कहाँ से कैच कर रहे हैं? आप अपने ही घर में बेसिकली इन्फेक्शन कैच कर सकते हैं. इट इज, आप कह रहे हैं ना कि हम घर बैठो इंडिया, तो घर बैठा है इंडिया, घर बैठ के भी ध्यान रखना पड़ेगा अपना. यू हैव टू टेक केयर. सो दैट इज वॉट वी हैव टू डू. ओके, कीप योर डोर नॉब्स क्लीन. आप खुद करें, अपने हेल्प से करवाएं, जिस मर्जी से करवाएं, गेट्स क्लीन रखें. इफ यू हैव, आपके घर में कोई रेंट पे रह रहा है, आपको नहीं पता कितने लोगों का आना जाना है, अपने ऑफिस में भी सेम पैटर्न फॉलो करें. कोई आपके ऑफिस में है उसको पानी पिलाएं या ना पिलाएं, दैट्स नॉट इम्पॉर्टेंट. दरवाजे के नॉब्स एंड एवरीथिंग प्लीज कीप दम क्लीन. सो द नेक्स्ट थिंग इज वेयर अ मास्क. अब तो गवर्नमेंट ने भी कह दिया, सबको कह दिया. यहाँ तो हमारे यहाँ इन चंडीगढ़ पंचकुला पीपल एक्चुअली द पुलिस पर्सनल आर एक्चुअली हॉल्टिंग द कार्स एंड स्कूटीज एंड एवरीथिंग एंड टेलिंग देम कि आपने मास्क क्यों नहीं पहना. प्लीज वेयर अ मास्क. पहले की गाइडलाइन में और अब में देयर इज अ मेजर डिफरेंस. पहले दे वर जस्ट सेइंग कि हेल्थ वर्कर्स पहने मास्क. ओके, यस, हाइपोक्लोराइट इज वेरी चीप. यू आर राइट, हाइपोक्लोराइट बहुत अच्छा सोल्यूशन है. हाइपोक्लोराइट को ही आप डायल्यूट करके वाटर के साथ और थोड़ा सा एल्कोहल बेस्ड मटीरियल डालें तो बहुत अच्छा सैनिटाइजर बनता है उसमें से. हाय राजवंत, हाउ आर यू? ओके ओके. सो मोहित इज ऑल्सो आस्किंग अबाउट वेजिटेबल्स. ओके, वील टॉक अबाउट इट. सो फर्स्टली वी वर टॉकिंग अबाउट मास्क. सो मास्क आपने पहनने हैं, मुश्किल है, सांस लेना बहुत मुश्किल है. आई गो फॉर अ स्ट्रॉल और अ वॉक और समथिंग तो बहुत डिफिकल्ट लगता है सांस लेना. हाय सौरभ, हाउ आर यू?
सो बेसिकली बहुत डिफिकल्ट है. कोई बात नहीं, डबल लेयर कपड़े का मास्क पहने, नॉर्मल मास्क पहने. आके उस मास्क को एक, आई हैव मेड अ स्मॉल कॉर्नर इन माई हाउस वेयर आई कीप ऑल माई मास्क और माई शूज, बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड वॉश इट इन अ डे इफ दे आर रीयूजेबल. अगर नहीं रीयूजेबल प्लीज थ्रो इट ऑफ. एंड कपड़े के हैं देन गेट इट वॉश और वॉश इट योर सेल्फ, बट वेयर अ मास्क. वाई वेयर अ मास्क? सो द थ्योरी इज सिंपल एंड प्लेन. द थ्योरी इज anyone breathing around you, corona virus ki life is 3 hours, properly 3 hours in the air. Mujhe nahi pata mere paas se jo chal ke gaya was infected, was a carrier or what. So I don't know how will I save myself. It's not that ab main basics to ab karne padenge na. Bilkul theek keh raha, mask mein dam khut jata, you are right, but ICU mein zyada dam khutta hai, trust me on that. I'm really sorry. When we see young patients, really, जिनको कोई BP, sugar, कोई problem नहीं है. I have seen patients जिनको कोई मतलब they are non-smokers, non-alcoholics and they end up saying, हमने तो कोई कुछ किया ही नहीं, गलत, हमें भी कोरोना हो गया. तो उससे better है ना, दिल भी रुक जाता है. I totally understand. You can take a break, breathe out and then okay, wear it back. आपकी basic immunity अगर अच्छी है तो आपको कुछ नहीं होगा. हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए, जो डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, उनके लिए द न्यू गाइडलाइन एज पर द यूके गाइडलाइन इज कि N95 मास्क, जो महंगे वाले मास्क हैं, वो उनके लिए वो पहने. पर हॉस्पिटल वाले जो इंडिया में आपको N95 मास्क वापस देते नहीं है, तो व्हाट डू यू डू? डॉक्टर्स कैन वेयर अनदर मास्क ऑन टॉप ऑफ इट, द रीजनेबल ब्लू इजी अवेलेबल मास्क, एंड डिस्कार्ड द ब्लू मास्क. सो दैट मेरे पास किसी ने भी अगर सांस लिया है, ऑब्वियस है, if I'm working in a corona area, तो I'm prone to get infection very well. It's easy. Schools में बच्चों को जो है Canada में, UK में, आजकल parents are not sending their kids. जबकि schools खुल गए. Why? Because I have friends, you know, they actually ask them, आपके school में कोई doctor का बच्चा है, आपके school में कोई healthcare worker या nurse का बच्चा है, हम अपने बच्चे को school नहीं भेजेंगे. Because obviously the kids are prone to infection. क्या करें? तो mask पहने, very important, please. गर्ल्स के फेस नहीं दिखते. ओ हो, गर्ल्स की सोचो, गर्ल्स को कितनी परेशानी होती है, उनकी लिपस्टिक नहीं दिखती है. सो यू कांट अंडरस्टैंड, क्या कहते हैं, कितनी प्रॉब्लम है. तो इट्स ओके, बट इट्स फाइन. लाइक अस, इफ वी आर वेयरिंग अ लिपस्टिक, इट गेट्स स्टक टू द मास्क एंड द मास्क इज बेकार, खराब हो जाता मास्क का. सो व्हाट डू यू हैव टू डू? आपको वॉश रखना पड़ेगा मास्क, पर मास्क पहनना पड़ेगा, इट्स इंपॉर्टेंट. सो डोंट टच योर फेस. द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज, Hi Neha, how are you? Hi Vineet. So please don't touch your face. बहुत difficult है, किसी का भी face touch मत करो. Please don't touch anyone's face. I really mean it. Why? Because again, if you are carrying any infection in your fingertips, आप गए कहीं, मैं ATM गई, मैं grocery shop गई, मैंने payment की, टक टक टक, my finger is infected. मैंने sanitize भी कर लिया, मैं हो सकता है properly, I just sanitize these 4 fingers and my thumb, by chance इसके ऊपर लगा ही ना है, इस tip पे. This finger is a cause of infection for me. क्या करेंगे? What do I do? और मैंने वही पैसे से कर लिया. It's my moist surface. My eyes, my nose, my mouth is a moist surface. गीले surface हैं ये हमारे face के, and definitely will catch infection. Hi Rockstar, how are you? Hi Prince. Yes, kids are very sensitive to it. आप बच्चों को तो please 10 साल से नीचे बाहर मत लेके जाइए. I have a young daughter, so I don't take her out. And if it's very, very important and imperative that she really wants कि मुझे बाहर जाना है, so it's just a car ride. That is what she can have. Nothing else. Because it's better to be preventive than curative. Right? मेरी शादी हो गई, मास्क में दिखाई कोई. Okay, बहुत बुरा हुआ महाजन साहब आपके साथ तो. It's okay, कोई बात नहीं. I hope your wife is really pretty. अब तो चलो क्या कहते हैं, लॉकडाउन में लोगों को ग्रूम और ब्राइड नहीं मिल रहे, तुम्हें मिल गई है ना, यू शुड बी हैप्पी अबाउट इट रियली. सो यस, अलार्म, यस इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू वेयर अ मास्क, यस. सो द नेक्स्ट थिंग इज, इफ यू हैव एनी सिम्टम्स, यू फील सिक, और या आप ट्रैवल करके आए हैं, आपको लगता है मैं लुधियाना तक ही होके आया हूँ, लुधियाना में बहुत केसेस हैं, प्लीज क्वारंटाइन योर सेल्फ फॉर 7 to 14 days. क्योंकि पहले 5 से 6 दिन में ही आपको सिम्टम्स आएंगे, डेफिनेटली आएंगे. क्या सिम्टम्स आएंगे? ड्राई कॉफ, बॉडी एक्स, हड्डी में दर्द हो रहा है, यहाँ दर्द हो रहा है, वहां दर्द हो रहा है, सडनली किया आपने कुछ नहीं ऐसा, तो ड्राई कॉफ, सडन बॉडी एक्स, एंड ऑन द 4th और 5th डे आपको एकदम लगता है मुझे लूज मोशन से लग रहे हैं,
बहुत ही राइट. थैंक यू फॉर सच ब्यूटिफुल पर्पल हार्ट्स. थैंक यू. सो ऐसे कोई भी सिम्टम्स अराइज होते हैं, एटलीस्ट आप औरों को तो नहीं बीमार करेंगे, राइट. इंग्लैंड की एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कोरोना जितना फैलेगा इसका असर उतना कम होगा. दैट इज वॉट आई टोल्ड बिफोर. इसको हम हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं. हर्ड इम्यूनिटी, मगर हर्ड इम्यूनिटी में प्रॉब्लम यह है दैट वी एंड अप लूजिंग आवर ग्रैंड पेरेंट्स. आप समझ रहे हैं, मैं बाहर जा रही हूँ, अगर मैं काम से वापस आ रही हूँ, मुझे 90% चांसेस हैं कुछ ना होने के. बट माई डॉटर इज प्रोन टू इन्फेक्शन, माई पेरेंट्स आर प्रोन टू इन्फेक्शन बिकॉज ऑफ देयर एज. एनी वन अबव द एज ऑफ 65 एंड एनी चाइल्ड बिलो द एज ऑफ 10 इज एट हाई रिस्क. अगर आपके घर में इस मेंबर्स की एज ग्रुप के बंदे हैं तो आपने ही उनका ध्यान रखना. आई डोंट से दैट सिट एट होम एंड डोंट वर्क, प्लीज वर्क, बट बी वेरी प्रिकॉशियस. एंड somebody asked me अबाउट वेजिटेबल्स. येस, द वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स एंड ग्रोसरीज एंड चिप्स एंड चॉकलेट्स एंड कोक बॉटल्स एंड एनीथिंग यू आर गेटिंग फ्रॉम आउटसाइड, एनीथिंग, प्लीज कीप अ सेपरेट सेक्शन अपने बाहर घर में. एक वेड़ा रखें, वेड़े में जो होता है क्या कहते हैं आपका जो ओपन टैप एरिया होता है उसमें. हाई कृपाल, हाउ आर यू? हाई अनूप, हाउ आर यू? अच्छा, अच्छे एक्सप्रेशन है. थैंक यू सो मच गोल्डी जी. सो एनी वेज, आई वॉज टॉकिंग अबाउट वेजिटेबल्स. समबडी आस्क्ड मी, आई थिंक मोहित आस्क्ड मी अबाउट वेजिटेबल्स एंड ग्रोसरीज. सो प्लीज आप उनको बाहर वॉश करें. अब आपको लगता होगा कौन साबुनों के साथ चीजों को रगड़ेगा, इट्स वेरी इजी. बकेट में पुट सम हैंड वॉश, फुल अप द बकेट, एक ही बार में वॉश इट आउट, पुट इट इन द अदर बकेट, कीप इट इन साइड. जो चीज आपको लगता है मैं 8-10 घंटे बाहर छोड़ सकता हूँ अपने किसी और कॉमन एरिया में, जैसे आपका कोई अमेजोन का पाउच आया है. हाई मनीष, हाउ आर यू? हाई अरमान. सो एनी सच पाउचेज, एनी सच डिलीवरी बॉक्सेज यू गेट फ्रॉम आउटसाइड, आप उनको प्लीज अलग रख दें. जस्ट कीप देम असाइड, बाहर रखें उनको थोड़ी देर के लिए, एंड इट वुड बी गुड इनफ. आप बिकॉज 8 आवर्स तक इसकी लाइफ है ऑन सर्फेसिस, ऑन प्लास्टिक, ऑन कार्डबोर्ड, 8 घंटे आप क्या करेंगे? या तो उसको बाहर छोड़ दें, नहीं छोड़ सकते तो डिटोल के, सैवलॉन के, देर आर सर्फेस सैनिटाइजर, दिस बिग बॉटल्स, जस्ट पुट सैनिटाइजर ऑन देम, लीव इट साइड फॉर 10 मिनट्स, ब्रिंग इट इन साइड योर हाउस. बस, पर ये करना जरूरी है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज हम इन्फेक्शन ही घर लेके आ रहे हैं, हम बाहर नहीं गए थे लेने इन्फेक्शन. सो दिस इज द इम्पॉर्टेंट सर्फेस पॉइंट. एंड सेकेंडली, आजकल अब खाने की डिलीवरी शुरू हो गई, फूड डिलीवरी स्टार्टेड, प्लीज कोई प्रॉब्लम नहीं, ईट फ्रॉम आउटसाइड. बट इफ यू थिंक की लाइफ विल बी बैक टू नॉर्मल, आई एम पार्टिंग इन अ बार एंड आई एम गोइंग आउट, आई एम चिलिंग विद माई फ्रेंड्स, वो नहीं होगा, वो नहीं हो सकता फॉर अनदर 6 to 8 months, मे बी साल, ये नहीं होगा. चीजें खुलेंगी डेफिनेटली, बट आपको खुद डर लगेगा बाहर जाते हुए, यू फील अफ्रेड, फियर होगा आपके माइंड में. तो उस फियर से बचने का क्या तरीका है? आइदर यू डोंट गो आउटसाइड, एंड इफ यू वॉन्ट टू गो आउटसाइड एंड ईट आउटसाइड, मेंटेन सोशल डिस्टेंसिंग, दूर रखें अपने आप को लोगों से, मेंटेन डिस्टेंस. और जो घर में खाना आता है उसको सैनिटाइज एंड देन हीट, गर्म खाना मंगाएं, गर्म खाना करके खाएं. According to Indian population, it's very tough to keep social distancing. You are very right. If you are traveling in a bus or in a train and things like that, it is very true. But for that purpose only, they are saying ki mask pehno. Kyunki Indians ko samjhana thoda sa tough hai. We don't want to listen. And tabhi hum aajkal 4th rank pe aa gaye na. Hi Shan, how are you? So, isliye hum 4th rank pe aa gaye. Soon hum 2nd ya 3rd pe bhi pahunch jayenge. Matlab zyada dur nahi hai. बट इटली की पॉपुलेशन और इंडिया की पॉपुलेशन में क्या फर्क था? इंडिया में 50% ऑफ, वी आर अ कंट्री ऑफ 1.3 बिलियन पॉपुलेशन एंड 50% ऑफ आवर पॉपुलेशन इज बिलो द एज ऑफ 28 ईयर्स. 28 साल से नीचे हैं यहाँ पर लोग, 28 साल से नीचे. हाय सौरभ, हाउ आर यू? थैंक यू फॉर द कॉम्प्लीमेंट्स. हाय रामचंद्र जी, ओके. हाय ईशान. सो बेसिकली द सिचुएशन इज दिस दैट आप इटली के साथ इंडिया को कंपेयर करोगे अगर, तो इंडियंस बीमार पड़ेंगे बट दे हैव अ बेटर एंड स्ट्रॉन्गर इम्यूनिटी बिकॉज हमारी 50% पॉपुलेशन इज बिलो द एज ऑफ 28 ईयर्स. 28 साल से छोटे लोग हैं मैक्सिमम हमारी कंट्री में. इटली में मोस्ट ऑफ द पीपल आर एल्डरली पीपल. अबव द एज ऑफ 55 इज अ मेजर ग्राफ. देयर 50% पॉपुलेशन इज एल्डरली पॉपुलेशन. सो दैट इज वाई इतनी डेथ्स रिपोर्ट हुई इटली में. Somebody told me that if you wash vegetables with soap or detergent, they are eating caustic soda. No, you are cleaning it with water. आपने पानी से भी तो धोया उसको, तो caustic soda कैसे आया? Please, ऐसा कुछ मत सोचे. Definitely साबुन से, अपने किसी भी टाइप के सोप से wash it. पानी से तो आपने क्लीन कर ही दिया उसको, caustic soda कैसे रहेगा उसको? रह नहीं सकता. अगर आप, you are still cynical about it कि no, इस पे रह सकता caustic soda,
इफ यू हैव अ मेड और समवन एट योर प्लेस हु कैन रियली हैव अ लॉट ऑफ टाइम, उसको पहुंच के जस्ट वाइप इट ऑफ, द वाइप द वेजिटेबल्स एंड यू कैन कुक देम. बिजनेस को बहुत इफेक्ट हुआ है, बट दिल्ली में लॉकडाउन इज कंपल्सरी. आई वॉन्ट नो योर सजेशन अबाउट लॉकडाउन इन दिल्ली. सी लॉकडाउन इन दिल्ली इज परसिस्टेंट. हाई विवांग, हाउ आर यू? सो बट आई हैव फ्रेंड्स एंड दे आर कंटिन्यूइंग वर्किंग. आई डोंट नो हाउ दे आर वर्किंग. ऑब्वियसली शॉप्स तो बंद है, आई टोटली अंडरस्टैंड दैट. बट इतने लोग बीमार होंगे और आपकी ही दुकान पे आएंगे एंड 99% आपके किसी ना किसी इम्प्लॉय को दे जाएंगे इन्फेक्शन और वो इम्प्लॉय आपको दे जाएगा इन्फेक्शन, तो उससे अच्छा नहीं कुछ दिन लॉकडाउन रहे. बिकॉज फैक्ट इज दिस कि सॉरी मतलब एज अ डॉक्टर हमारे दिल थोड़े से कड़क से होते हैं. मतलब लाशें संभालने की जगह नहीं है इंडिया में. इम्यूनिटी है पर डेड बॉडी संभालने की जगह नहीं है इंडिया में. येस वी आर अ कंट्री विच हैज अ वेरी गुड हेल्थ केयर, अ रीजनेबल हेल्थ केयर, बट विथ पुअर हेल्थ फैसिलिटीज ऑन द बेसिस ऑफ बेड्स. हमारे पास हॉस्पिटल्स बहुत कम है. हॉस्पिटल्स हैं भी तो उसमें बहुत ज्यादा लोगों की फरमाइशें और डिमांडें हैं कि किसको प्रायोरिटी मिलेगी और किसको नहीं. मैम मैं तो रोज ड्रिंक करता हूँ बिना मास्क पहने. तो घर में ही करते होगा ना सर, है ना? बाहर तो नहीं करते ना. घर पे बैठ के जो मर्जी करो ड्रिंक करो, जो मर्जी करो, नॉट अ इशू. ड्रिंकिंग इज नॉट अ इशू. हाय पारस, हाउ आर यू? ओके, व्हाट इज द मैक्सिमम एज ऑफ दिस वायरस एट एनी सर्फेस? मैक्सिमम एज हैज टू बी 12 to 18 hours, 3 घंटे हवा में, 6 to 8 hours ऑन प्लास्टिक, 8 hours ऑन कार्डबोर्ड, ऑलमोस्ट 12 hours ऑन बेसिक लेदर सर्फेसिस. आपके जो बैग्स होते हैं, अब हम लेडीज बैग्स पहन के जहाँ तो जाते हैं मार्केट, बट जस्ट कम एंड थ्रो अवे द बैग. येस आई रियली मीन इट, थ्रो अवे द बैग. 12 घंटे, अब आप इतने महंगे महंगे बैग धो तो सकते नहीं, क्या करोगे? जस्ट लीव देम साइड फॉर 12 hours. सो इट हैज अ वेरी लॉन्ग लाइफ स्पैन. एंड वी एज डॉक्टर्स एक्सपेक्ट कि जुलाई में केसेज विल बी रियली हाई बिकॉज टेम्परेचर विल फॉल. एंड टिल डेट एज पर द यूके यूएस ऑल स्टडीज, सीडीसी स्टडीज हैं, क्या कहते हैं ये सारी ऑस्ट्रेलियन स्टडीज हैं, उसके हिसाब से अब जैसे ही टेम्परेचर फॉल करेगा बारिशों में, इन्फेक्शन विल बी एट पीक एंड वी विल लूज अ लॉट ऑफ लाइव्स इन आवर कंट्री ऑल्सो एंड इंडिया. एंड इट्स डॉक्टर्स आर प्रिपेयर फॉर इट, वॉट टू डू उसमें हम क्या, आप क्या सोचते हैं? कहते हैं इट इज सो डिफिकल्ट. मतलब हम आई हैव हैड वेरी बैड पर्सनल एक्सपीरियंसेज एज अ डॉक्टर. एनी वन कैन से एनी थिंग टू यू, दैट्स ओके. एंड वी आर प्रिपेयर फॉर इट, ऐसे ही पढ़ाया लिखाया जाता है हमारे को. हमारे डिस्ट्रिक्ट कोरोना पॉजिटिव लोग 3 दिन में ठीक हुए हैं. नो सर, इट्स नॉट पॉसिबल. 3 दिन में ठीक नहीं होंगे. वो 3 दिन के बाद, ठीक होने के बाद भी दे मस्ट बी क्वारंटाइन फॉर एटलीस्ट 14 डेज. बिकॉज वाई? बिकॉज दे कैन स्टिल बी कैरियर्स. तो इसलिए हम एकदम बाहर नहीं छोड़ सकते. मैम सिगरेट पी सकते हैं? सिगरेट नहीं पीनी चाहिए इन दिनों में. आई टोटली अंडरस्टैंड कि सिगरेट की अर्ज को सडनली छोड़ना इज वेरी इम्पॉसिबल. इफ यू आर अ चेन स्मोकर तो उसको आप दिन की 2-3 ऐसे कर दीजिए. बिकॉज सडनली तो आई विल नेवर रिकमेंड कि आप एकदम कुछ भी छोड़ो, इट्स नॉट पॉसिबल. येस आपका इम्यून सिस्टम और आपकी लंग्स को वीक करती है सिगरेट स्मोकिंग. सो इफ यू आर टेकिंग लाइक 8 इन अ डे, जस्ट रिड्यूस इट टू 2 or 3. दैट इज वॉट आई कैन सजेस्ट. और पुट इट ऑन अ ऑल्टरनेट बेसिस. बड़ा स्ट्रेस हो गया जी, आज मैंने सिगरेट पी ली, बस उसके बाद ऑटोमेटिकली यू आर सेफ. एटलीस्ट आपकी लंग्स को 12 से 15 घंटे मिलते हैं रीजुविनेट होने के लिए. हमारी लंग्स का म्यूकस कीप्स ऑन शेडिंग एंड रीजुविनेटिंग. मैम एनी सजेशंस फॉर टेकिंग एनी फॉर न्यू बी आई? सॉरी आई डोंट गेट योर पॉइंट, आई एम रियली सॉरी. बट उनकी रिपोर्ट्स नेगेटिव है सर. दोज रिपोर्ट्स आर कॉल्ड फॉल्स नेगेटिव रिपोर्ट्स. इफ यू वॉन्ट टू नो, हमारे यहाँ वी हैव हैड केसेज जो लाइक 5th डे पे देवर नेगेटिव, देन 7th डे पे देवर फॉल्स नेगेटिव, एंड ऑन द 10th डे देवर पॉजिटिव. सो एटलीस्ट अगर आपको पता है कि वो पेशेंट रहा है तो आप उससे 7-8 दिन मत मिले. हाय अबू, हाउ आर यू? सो द नेक्स्ट थिंग इज प्लीज स्नीज एंड कफ इन द राइट वे. अगर आपको लगता है अब चेंज ऑफ वेदर होना है, एसी सबके घर में चल रहे हैं, ऐसा नहीं है आपको खांसी होगी, आपको जुकाम हो गया, आपको कोरोना है, ऐसा कुछ नहीं है. नॉर्मल प्रोसेस है. आपके रूम्स में एसी चल रहे हैं, आप बाहर निकलते हैं थोड़ा सा हीटेड है, आप अपने काम पे गए थोड़ा सा टेम्परेचर फिर लो है एसी की वजह से, या रेनी सीजन है, यू एंड टू कैच अ लिटिल स्नीजी नोज, कुछ नहीं होता. रात को एक एंटी हिस्टामिनिक लें, सिट्रोजिन जैसी कोई गोली लें. ओके, सो यू हैव अ वेरी गुड वाइफ देन. आई एम रियली हैप्पी यू हैव सच अ गुड वाइफ हु रियली गिव्स यू गुड कंपनी इन दीज लॉकडाउन डेज. सो आई डोंट थिंक आपको अपने दोस्तों की याद आती होगी.
एनीवेज ओके हाय प्रकाश, हाउ आर यू? सो बेसिकली आपने स्नीज और कफ करना है अगर बाहर हैं आप. वैसे तो आजकल कोई भी खांसी या जुकाम होते हैं किसी को सब दूर दूर डिस्टेंस मेंटेन कर लेते हैं, बट यू शुड नो द राइट अप्रोच. प्लीज कफ और स्नीज इन योर एल्बो, इन दिस पार्ट ऑफ द एल्बो, बिकॉज यू विल नेवर यूज दिस पार्ट ऑफ योर एल्बो. सो बी केयरफुल ऑन कफिंग एंड स्नीजिंग इन साइड योर एल्बो. सो मोस्ट इंपॉर्टेंटली नेक्स्ट इज सोशल डिस्टेंसिंग. प्लीज मेंटेन डिस्टेंस ऑफ एटलीस्ट 3 to 5 feet फ्रॉम एवरी पर्सन. बहुत मुश्किल है, मुझे पता है. आई गो टू अ ग्रॉसरी शॉप, बहुत मुश्किल है. टेडे टेडे इधर उधर टच वच करते हुए सब निकल जाते हैं, किसी को कोई ध्यान नहीं है. बट अपना ध्यान खुद रखें. उसका क्या तरीका है? इफ यू फील दैट यू एक्चुअली गॉट टच टू समवन और टू अ सर्फेस, आप कैरियर भी उठाते हैं सामान रखने के लिए, आप वहां ब्रीदिंग भी करते हैं नेचुरली, आपने मास्क पहना, आके डिस्कार्ड योर मास्क. प्लीज कम एंड चेंज योर क्लोथ्स व्हेन यू आर कमिंग फ्रॉम आउटसाइड. आते ही चेंज योर क्लोथ्स बिकॉज देयर इज अगेन सिंथेटिक कॉटन और क्लोथ्स. 8 hours की लाइफ है कोरोना वायरस की. इफ somebody has brushed against me, somebody is just breathing against me and patient positive था, so क्या हो गया? इसका मतलब कि मेरे क्लोथ्स पे स्टेन है कोरोना वायरस का, बिकॉज कोरोना वायरस इज अ एयर बॉर्न इन्फेक्शन. आपके ऊपर ड्रॉपलेट्स की तरह ये स्टे कर जाएगा. प्लीज आके अपने कपड़े जरूर चेंज करें. नहीं कर सकते, बहुत डिफिकल्ट है. सर्फेस सैनिटाइजर, गेट योर सेल्फ सैनिटाइज बाय समवन इन योर हाउस. ओके, सो द नेक्स्ट पॉइंट इज कॉन्ट्रास्ट शावर फॉर 14 minutes. सो दिस इज द न्यू थिंग इन कॉन्ट्रास्ट शावर. क्या चीज है कॉन्ट्रास्ट शावर? व्हाट इज कॉन्ट्रास्ट शावर? कॉन्ट्रास्ट शावर फॉर 14 minutes. कॉन्ट्रास्ट शावर इज अ न्यू टेक्निक बाय मोस्ट ऑफ द फिजिशियंस इन UK, विच इज बीन फाउंड बाय डॉक्टर सेजोर. सो ही सेज कि हम बाहर जा रहे हैं, वापस आ रहे हैं काम से, क्या करें, कॉन्ट्रास्ट शावर करना जरूरी है. व्हाट इज कॉन्ट्रास्ट शावर? जितनी मर्जी गर्मी हो, प्लीज ही सेज 4 minutes to 5 minutes ऑफ हॉट वाटर, देन 3 minutes ऑफ कोल्ड वाटर, देन अगेन 4 minutes ऑफ हॉट वाटर, देन अगेन 4 minutes ऑफ कोल्ड वाटर. थ्योरी के अंदर लॉजिक क्या है? 14 मिनट आपने गर्म और ठंडे पानी को अपने ऊपर डालना है, दैट इज इट. यही थ्योरी का लॉजिक है. बिकॉज एज पर द स्टडी दे से, हाय मिस्टर सहगल, हाउ आर यू? ओके, हाय रोहन, थैंक यू फॉर द कॉम्प्लीमेंट. एज पर द कॉन्ट्रास्ट शावर थ्योरी, आप इट्स स्टिल नॉट क्लियर दैट कोरोना वायरस डाइज विद कोल्ड टेम्परेचर और हॉट टेम्परेचर. देर आर डिफरेंट थ्योरीज. सो दिस गाइड, दिस डॉक्टर वॉज काइंड इनफ टू क्रिएट दिस कॉन्ट्रास्ट शावर टेक्निक कि आप गर्म पानी से भी नहा लो, ठंडे से भी नहा लो एट द सेम टाइम, बिकॉज योर बॉडी सडनली गोज इन टू डिफरेंट टेम्परेचर्स एंड बिकॉज ऑफ डिफरेंट टेम्परेचर्स द वायरस विल नॉट सर्वाइव ऑन योर बॉडी. कपड़ों को भी ऐसे ही, जब आप वॉशिंग में डालते हैं तो पुट इट ऑन हॉट पोल इफ इट्स पॉसिबल, नहीं तो पुट इट ऑन हॉट. ओके, सो डू ट्राई द कॉन्ट्रास्ट शावर थेरेपी इफ यू आर गोइंग आउटसाइड. 12 से 13 मिनट 14 मिनट, एज पर हिम इट्स 14 मिनट्स ऑफ अ बाथ विद हॉट एंड कोल्ड मिक्स वाटर. आप करें इसको गूगल एंड यू विल फाइंड आउट मिस्टर दिस डॉक्टर सेजोर. सो वॉट इज द एडवाइस फॉर एल्डरली? वॉट इज द एडवाइस फॉर एल्डरली पीपल? हाई, थैंक यू फॉर द हार्ट, थैंक यू. So the advice for elderly people is only this, ki if you have kids who are going to work, if you have family who is going out for work, please apna dhyan aap khud rakhe. Be very cautious about your health. Ask your family, your kids, your friends, whomsoever you meet to drop their shoes outside. Apne shoes ka ek section alag banaye ghar ke bahar, because road ke upar bhi jisko hum kehte hain asphalt material, it has a life. Corona has a life of 6 hours. थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू मिस्टर सहगल फॉर द कॉम्प्लीमेंट्स. सो बेसिकली अगर वो 6 से 7 घंटे रोड पे भी है, अब रोड पे तो चलना ही पड़ेगा, राइट? तो क्या करेंगे? प्लीज रिमूव योर शूज आउटसाइड योर हाउस और गेट योर शूज क्लीन. ऐसे ही तो दिस इज वॉट द मेन थिंग एल्डरलीज हैव टू फॉलो. दे हैव टू रियली कीप अ सेपरेट सेक्शन फॉर ऑल द पीपल कमिंग इन देयर हाउस. आपके घर में कोई भी आ रहा है, जितना मर्जी प्रिय हो आपका, आपका बेटा हो, आपकी बेटी हो, एनीवन हो इन द वर्ल्ड, प्लीज अपना ध्यान आप खुद रखें. क्योंकि As youngsters, as the earning capacity people of the society, aapko, thank you for the compliment on nail paints. Yes, I love putting on nail paints of different colors. So anyhow, to aapne jo hai apna dhyan as elderlies khud rakhna hai. 60 years, 65 years of age aapka plus hai. Please ask your kids to be cautious for you, aapki health ke liye. Because in the ICU, I can survive, you can survive, 99% your पेरेंट्स वाला जो ग्रुप है अबव द एज ऑफ 60 और योर ग्रैंड पेरेंट्स वाला ग्रुप है अबव द एज ऑफ 70, 75, 80 विल नॉट सर्वाइव. नो,
they don't have, their lungs don't have that capacity to fight. And already most of our parents, किसी को बीपी है, किसी को शुगर है, किसी को थायराइड है, किसी को कुछ है, कोई ना कोई प्रॉब्लम है. तो इन दैट केस प्लीज अपने पेरेंट्स को या अपने ग्रैंड पेरेंट्स को, एनी वन अबव दिस एज ग्रुप, और जिसको 40 ईयर्स का भी हो चाहे वो, पर जिसको कोई ऐसी बीमारी है, सपोज हैज सिवियर डायबिटीज, ऐसी जिसको भी कोई प्रॉब्लम है, प्लीज बी केयरफुल फॉर देयर हेल्थ. सो द नेक्स्ट वन, दिस इज द मैसेज फॉर आर यंगर पीपल, अस पीपल, यू पीपल, कॉलेज गोइंग पीपल, एवरीवन आउट देयर हु इज गोइंग टू वर्क, हु हैज टू मेक अ लिविंग, जिसको काम पे जाना ही है, प्लीज ये जितने पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं इनको फॉलो करें, ट्राई एंड फॉलो देम. पार्टी करना इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, यू कैन हैव अ हाउस पार्टी विद ओनली दोज पीपल हुम यू नो आर फाइन. सो एनीवेज, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. एंड नाउ वी कम ऑन मल्टीविटामिन्स, गुड डाइट एंड एक्सरसाइज. व्हाट इज द न्यू थिंग टू ईट एवरी डे? अच्छा क्या? Have a multivitamin every day in your diet. I know fruits are very good for your health. Add vitamin C tablets, जो chewable tablets होती हैं, in your diet every day. Everyone, हर बंदे के अपने घर में एक vitamin C की गोली, एक multivitamin, any multivitamin your physician recommends, या आप कहीं से भी ले सकते हैं. India में it's not a problem to buy any medicine. तो ये दोनों चीज़ें आप जरूर अपनी regular diet में डालें. Plus have a good diet. Diet मतलब ये नहीं कि हम बस बटर चिकन खा रहे हैं, पनीर मसाले खा रहे हैं. नो, मीन्स द फूड शुड हैव गुड कंटेंट. आई मीन टू से इट्स फैटनिंग और नॉट. सबके घर का पैटर्न ऑफ फूड डिफरेंट होता है, सॉल्टी, स्पाइसी, बाल्ड, बटरी, वट एवर, ऑयली, एनीथिंग, बट द फूड हैज टू बी राइट. उसके अंदर न्यूट्रिशन होना जरूरी है. इट शुड बी हेल्दी फूड, ओके. एंड लास्टली प्लीज एक्सरसाइज. बहुत मुश्किल है एक्सरसाइज करना, घर में एक्सरसाइज करें. जिम्स बंद हुए हैं, बहुत डिफिकल्ट हुआ लोगों के लिए, कोई बात नहीं. एवरीवन हैज गेन वेट, 5 kgs, 4 kgs, 3 kgs. एवरीवन इज ड्रिंकिंग इन द हाउस, एवरीवन इज ईटिंग इन द हाउस. यस, सबके साथ हुआ, सब मोटे हुए हैं. एवरीवन हैज गेन वेट, बट ओबेसिटी डजंट मीन दैट यू आर अनहेल्दी. मोटापा डजंट मीन कि आप हेल्दी नहीं हो. इफ लाइक आई एज अ पर्सन, आई हैव गॉन टू 110 kgs ऑल्सो, and to 50 kgs also, and to 45 kgs also, and to 75 kgs also. Yes, it's your body. आप जहां मर्जी जाके लेके जा सकते हो इसको. It's just in the mind. But I was always healthy. Thank you. Somebody पहले भी मुझे किसने कहा, thank you for the compliment on the earrings. So basically, just do any exercise. Dance करना अच्छा लगता है, dumbbell उठाना अच्छा लगता है, anything. Push-ups करो, pull-ups करो, do anything. Play with your dog, play with your kid. Do yoga, do meditation, anything which gives you 20 minutes for your body, anything. So beat it. Weight gain is not an issue. People are talking about weight gain is a really major issue. It's in your hands. जब 6-8 महीने बाद हम बाहर वॉकिंग नॉर्मल स्टार्ट करेंगे, नॉर्मल काम पे जाएंगे, हम सब नॉर्मल हो जाएंगे. डोंट वरी ऑन दैट प्लीज. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली, वी शुड बी थैंकफुल कि अनलॉक वन हुआ है, बट हमें उसके अंदर we have to take care of our own responsibilities. If you are working from home, it's a boon. Bahut achhi baat hai if you are working from home. Like most of the IT companies in India have really, really encouraged their employees ki aap ghar se kaam karein. Bahut achhi baat hai ghar se kaam karein. Logon ki productivity bhi zyada nikal rahi hai. Log khush hain. As mothers, they are happy ki hum apne bachchon ko time de pa rahe hain. People are learning naye naye khane banane. Bahut maza aa raha hai logon ko. Thank you for the hearts. Thank you so much. So basically, who is my favorite actor? My favorite actor is Shah Rukh Khan. Yes, I love him. I don't know. Ab toh he is okay, a little oldie. But if you would ask me, aaj kal ki date mein toh is Kartik Aaryan. I really like him. Yeah, wo Pyar Ka Panchnama mein the dialogues he gave were ultimate. Bahut badhiya the. Actually, aisi hoti hain ladkiyan. So, okay, jokes apart, avoid making comparisons. आपका बर्थडे कब है? बहुत दूर है. 15 जनवरी होता है मेरा बर्थडे, अभी बहुत दूर है. सो ओके, अवॉइड मेकिंग कंपैरिजंस. अवॉइड मेकिंग कंपैरिजंस अबाउट व्हाट? अबाउट डिफरेंट कंट्रीज. आई मीन अबाउट डिफरेंट कंट्रीज. मेरी वाइफ आपको गिफ्ट देना चाहती है. ओ सीरियसली, थैंक यू सो मच कहना अपनी मिसेस को. थैंक यू मिस्टर महाजन. इट्स अ गिफ्ट कि आपने आए, आपने अटेंड किया, यही बहुत बड़ा गिफ्ट है. आई एम रियली हैप्पी फॉर दैट कि एटलीस्ट एक ने भी सुना हो तो वो आगे. एटलीस्ट हम सारे ना, इन आर माइंड्स आर बीबीसी चैनल्स.
अगर वी फाइंड समथिंग गुड और बैड वी एंड अप टॉकिंग अबाउट इट, हम उसके बारे में बात जरूर करते हैं अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में, तो आई एम वेरी श्योर कि आपकी वाइफ या आप कोई ना कोई जरूर बात करोगे इसके बारे में आगे. सो अवॉइड मेकिंग कंपेरिजन बिटवीन कंट्रीज, जो हो रहा है ब्रिटेन में होने दो, जो हो रहा है इंडिया में वही होगा. इट्स ऑल इन द डेस्टिनी ऑफ हुज डेस्टिनी, नॉट ऑफ योर कंट्रीज, ऑफ यू, ऑफ अस, हम बना रहे हैं सब कुछ. सो इट्स नॉट टू पैनिक कि आज इतनी डेथ्स हो गई. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उन डेथ्स में जो है मोस्ट ऑफ द पीपल आर एल्डरली पीपल हु डाइड. देयर हैव बीन ओनली 6 केसेस जो 7 जून को रिपोर्ट हुए हैं, जिसमें 30 to 39 ईयर्स के 6 यंग बंदे मरे हैं जिनको कोई डिजीज नहीं था. हाई हरमन, हाउ आर यू, यू आर वेरी लेट. हाई निपुन, हाउ आर यू. OPD is getting worse and worse. Okay, yes, OPD is getting worse and worse. That's true. But what to do? What to do? You have to take your call on working. OPDs on a regular basis, it's a very good boom for doctors in our country. Telemedicine is the new in. आप देखेंगे doctors आपसे telephonically video calling पे बात करें. हमारा काम काफी बचता है उसमें. I really mean it. बहुत बचता है. Hi Dinesh, how are you? ओके, थैंक यू फॉर द कॉम्प्लीमेंट मोहित, थैंक यू सो मच. थैंक यू नॉक्स फॉर योर लवली कॉम्प्लीमेंट्स. येस, वी हैव टू फॉलो नॉर्म्स. थैंक यू हरमन. सो बेसिकली दिस इज वॉट आई ऑल हैड इन माई नॉलेज. इफ यू वॉन्ट टू नो समथिंग एल्स आई कैन डेफिनेटली टेल यू. येस, समबडी आस्क्ड मी इन बिटवीन कि न्यू बॉर्न्स के लिए कैसे ध्यान रखें. न्यू बॉर्न्स के लिए मदर से अच्छा ध्यान तो देखो कोई नहीं रख सकता. Mother is always very cautious about their kids, about a newborn. But everyone in the family has to be very cautious. Keep your house nicely cleaned. Jhadu poncha, jisko aap kehte hain, brooming, cleaning of your house has to be really nice. So this is what you can do for the newborns, and keep your hands clean all the time. Wipe your hands. So basically, jaise hi Priyanka, how are you? Basically, my last suggestion would be, when you go out to work, jana shuru ho gaye hain log kaam pe. क्या लेके जाएंगे आप अपने साथ. जैसे गाड़ियों में फर्स्ट एड किट होता था ना, वैसे एक कोरोना किट होना आपके कार में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है. एक्चुअली यू नीड अ सिंपल स्मॉल बॉक्स और अ किट इन योर कार ऑल द टाइम. व्हाट शुड दैट किट हैव? ओके, आई एम आस्किंग यू, यू गाइस टेल मी व्हाट शुड द किट हैव. सुनेन इज फाइन दिनेश, थैंक यू. ओके, एनीवेज प्लीज लेट मी नो, कहते हैं व्हाट शुड द किट हैव इफ यू रियली वर लिसनिंग टू मी. Okay, as per me, the kit should have a simple sanitizer. Any small sanitizer you keep in that kit. Keep a nice disinfectant wipes. Koi bhi Johnson Johnson, Himalayas, any wipes. A surgical pair of nice, what should I say, I have a fluctuation of light, I'm sorry. So basically, can you see me? You can? Okay. I'm sorry, yes. I had a fluctuation of light. So basically, आपने एक sanitizer रखना, आपने एक pair of gloves रखने हैं कि कहीं पर भी आपको उतर के हो सकता है कोई shopping करनी पड़ जाए. ये second important चीज़ है आपके लिए. Thirdly, आपने एक disinfectant wipes रखने अपने पास. ये आपकी third important चीज़ है. And आपका mask, ये आपने पहनना ही है. You can keep an extra pair कि by chance वो flicker off ना हो जाए, खराब ना हो जाए. ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट चार चीजें हैं. एज अ किट आपके पास हमेशा ये होनी ही चाहिए. दैट इज इट व्हाट यू नीड टू ट्रैवल और गो और कीप योरसेल्फ सेफ. बस इतना ही करना है. घर से निकलते हुए मल्टीविटामिन या विटामिन सी खाने हैं. हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए ICMR गाइडलाइन ने कहा है कि आप हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन खाएं, बट इट इज स्टिल इन टू क्वेश्चन. सो प्लीज जिससे भी मिले बी केयरफुल एंड बी विजिलेंट ऑन व्हाट यू डू. बस इससे ज्यादा कुछ नहीं करना. जैसे मूवीज देखते हैं ना नेटफ्लिक्स पे, सस्पेंस थ्रिलर, वैसे ही सस्पेंस की तरह ही, थ्रिलर की तरह ही मूव टू योर वर्क. हाँ, आई थिंक यू आर रियली फॉन्ड ऑफ ड्रिंकिंग मिस्टर महाजन, सो यस यू कैन रियली ड्रिंक वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू, दैट्स फाइन. एज अ डॉक्टर आई वुड नेवर से नो अनलेस एंड अंटिल यू आर रियली सिक और बीमार, तभी मना करते हैं अल्कोहल. बेसिकली यस, सैनिटाइजर विद 60% अल्कोहल इज मिनिमम रिक्वायर्ड, 70% इज ऑल्सो फाइन. सो लेट अस हैव अ QA सेशन. यू गाइज वॉन्ट टू आस्क मी समथिंग, so you can ask me and let me know your doubts, your queries. आपके मन में कोई बात है जो आप पूछना चाहते हो, प्लीज आस्क मी. इस जीन, ओके, आई एम सॉरी मोहित, आई कुडंट अंडरस्टैंड योर क्वेश्चन. ओ
Okay, I can do that, Harman. I'll do that next time. Thank you for the suggestion. Cetirizine hydrochloride 10 mg for inflammation. Inflammation on which basis are you saying? Cetirizine hydrochloride is a antihistaminic. Antihistaminic क्या होते हैं? एंटी एलर्जिक्स होते हैं. अगर आपको थोड़ा सा भी नाक में स्निफिंग हो रही है, इरिटेशन हो रही है, तो आप उसको बेड टाइम पे खाएं हमेशा सिट्रिजिन को. डोंट ईट सिट्रिजिन इन द मॉर्निंग बिकॉज इट हैज अ फ्रेम ऑफ एट लीस्ट लाइक 60 मिनट्स to 120 मिनट्स. दैट मीन्स 1 to 2 घंटे तक इट कैन गिव यू डिजीनेस. उसका कोई ऐसा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है विच आई कांट एक्सप्लेन यू इन डिटेल राइट नाउ, बट उस मैकेनिज्म ऑफ एक्शन से आपको नींद आ सकती है. यू कैन बी रियली स्लीपी. So it's not advisable अगर आपने ड्राइव वगैरह करना हो, but the dose is right. Cetirizine 10 mg is the right dose अगर आपको नाक में sniffing लग रही है, कोई inflammations लग रही है. Antihistaminic है. So this is what it is and you can take it at bedtime. Anything else someone wants to know? Okay. I hope Dinesh it's clear. You want to ask something on cetirizine? Okay. How to stay energetic like you? Oh. Have a glass of red wine. I would say that. Yeah. And follow your passion. What else should I say basically? Have a kid. You'll be really energetic. Really energetic. Truly. If you actually have a kid, you're on the toe. अगर आपके पास बच्चा है या आपके भाई बहन किसी के पास बच्चा है तो आपके पास बहुत एनर्जी रहेगी क्योंकि वो आपको रेस्ट तो करने ही देंगे, एनर्जेटिक ही रहोगे आप. बाकी yes, on the other note, on a serious note, टेक केयर ऑफ योर डाइट. अगर आपको डिफिकल्ट नहीं लगता तो ऐड फ्लैक्स सीड्स, चिया सीड्स इन योर डाइट. कुछ ऐसा कुछ खाएं जिससे आप हेल्दी फील करें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है. डिफरेंट चीज़ें हैं, किसी दिन इसका भी सेशन करेंगे व्हाट टू ईट एंड व्हाट नॉट टू ईट. बट येस, डाइट रियली मैटर्स. इफ अगर आप सोचो कि मैं 4 फुलके खा के उसके बाद मैं आई कैन रन ऑफ एंड नो, देन उतना यू हैव टू डू दैट फिजिकल अमाउंट ऑफ वर्कआउट to digest that food. So that is basically energy and health. Okay, should we gargle twice or thrice daily with hot water or honey? Mr. Sehgal, as a doctor, I have not done this. पिछले 6 महीनों में मैंने ऐसा कुछ नहीं किया. 25 मार्च को ये हुआ था जब कंट्री का लॉकडाउन हुआ था अनाउंस. उससे पहले ही 15-20 दिन पहले, महीना ही पहले भी वो as doctors having a clue कि we will go lockdown by the end of the month of March. बट दिस गाइडलाइन इज नॉट वेरी क्लियर. इसमें आप अगर कर भी लेते हैं गागल्स हॉट वाटर से, इट इज़ गुड. वैसे तो गागल्स का कोई रिस्क नहीं है. हनी वुड बी रियली चीजी टू डू. गर्म पानी से ये करने का बस इतना ही बेनिफिट रहेगा आपको कि आपका म्यूकोजा जो है हर कुछ देर में रिजुविनेट होगा बस. पर कोई प्रूवन स्टडी नहीं है कि इससे आपको कोरोना होगा या नहीं होगा. ये सिर्फ मिथ्स हैं, देयर इज नो प्रूफ इन इट. नेक्स्ट वीक से मैम पोलन ग्रेन स्प्रेडिंग होने वाली है जिससे कोविड पेशेंट्स पर डबल अटैक होगा. येस, वेरी ट्रू. दैट हैज़ टू हैपन. दैट वुड बी हैपनिंग नेक्स्ट वीक से. दिस इज गोइंग टू हैपन कि आप देखेंगे कि कोविड पेशेंट्स जो हैं उनका इंक्रीज होगा. पहले पोलन्स की वजह से होगा एंड पोलन्स की वजह से आप देखोगे बहुत ही ज़्यादा बिकॉज इट्स अ एयर ड्रॉपलेट इन्फेक्शन. क्या होगा पोलन से? जिनको एस्थमा है, जिनको भी कोई भी लंग डिजीजेज हैं, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, वो इंक्रीज होंगी ऑटोमेटिकली. उनकी लंग्स आर ओपन टू इन्फेक्शन. इफ लाइक माई मदर हैज़ अ लिटिल एस्थमा, सो शी इज अ प्रोन ग्रुप टू हैव एनी काइंड ऑफ इन्फेक्शन इन दीज मंथ्स. बिकॉज एक तो बारिश शुरू हो जाती है, दैट इज अ मेजर रिस्क. देन पोलन एलर्जी शुरू हो जाती है, दैट इज अ मेजर रिस्क. बिकॉज आपकी लंग्स की इनर लाइनिंग्स जो है, एपिथीलियम जो है, दे स्टार्ट शेडिंग एंड आप प्रोन हो इन्फेक्शन के बस. तो इसलिए उसमें क्या करेंगे आप? अगेन, ऐसे जितने भी पेशेंट्स हैं या जिनको नॉन एलर्जीज हैं, कीप योर रिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट आउटसाइड एंड इफ यू हैव टू गो प्लीज वेयर अ मास्क एंड बी कॉशियस. बस यही कर सकते हैं उसमें. विच टैबलेट शुड वुमेन टेक? दोज हु आर वर्किंग एंड गोज आउटसाइड. सी प्रियंका, इट इज नॉट स्टिल इन टू डॉक्यूमेंटेशन, बट एज पर द ICMR गाइडलाइन, अगर आप बाहर जा रहे हैं तो आपको हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन 400 mg वंस अ वीक खाना रिकमेंडेड है ऑन संडेज. लाइक आई वुड से कि संडे टू संडे आप एक गोली HCQ की 400 mg की खाएं. ये रिकमेंडेड डोज है फॉर पीपल, हेल्थ केयर वर्कर्स थी ये डोज बेसिकली, जो डॉक्टर्स बाहर निकल रहे थे. बट पीपल अब सपोज केमिस्ट हैं, जो भी प्रोडक्शन में है, फार्मा में, जिनको नॉलेज है इन चीज़ों की, तो पीपल आर ईटिंग दिस टैबलेट. पर इस टैबलेट के साइड इफेक्ट्स हैं, काफ़ी इफेक्ट्स हैं. लोग गूगल करके डर जाते हैं इसके साइड इफेक्ट्स, कि इसमें पैल्पिटेशन है, इसमें हार्ट अटैक का रिस्क है, इसमें ये रिस्क है.
ऐसी कोई मेडिकेशन नहीं जिसके अंदर रिस्क ना हो. एंड हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन इज अ ब्रदर ऑफ क्लोरोक्विन. और इंडिया में आज से 20-25 साल पहले जब ये मलेरिया वगैरह प्रॉपरली डायग्नोज नहीं होते थे, आई हैव माई सेल्फ सीन इट एज अ पेशेंट दैट डॉक्टर गेव मी 5 दिन अपने बच्चे को क्लोरोक्विन खिला देना. तो इतनी कॉमनली हम सब ने शायद ही बचपन में हमारे पेरेंट्स ने खाई हुई है गोली, तो हम डरते हैं बट येस वी कैन ईट इट. सॉरी आई मिस्ड योर कमेंट. समबडी इज राइटिंग मेरा वर्क एयर पोलन ग्रेन एलर्जी से रिलेटेड है जिसमें मैंने देखा है पोलन ग्लाइकोप्रोटीन एंड कोविड कैप्सूल सीक्वेंस सेम है. वेरी ट्रू, दैट इज वॉट आई एम सेइंग. इफ यू आर अ प्रोन पर्सन यू कैन टेक HCQ 400 mg संडे टू संडे बेसिस. वाई एम आई सेइंग संडे टू संडे बेसिस? एनी छुट्टी वाला दिन 7 days का गैप रख के. वाई एम आई सेइंग दैट? बिकॉज इसके बाद आप 1.5-2 घंटा डिजी फील करते हैं. इस गोली का ये मेजर साइड इफेक्ट है. क्यों डिजी फील करते हैं? इमिजिएटली आपकी शुगर डिप करती है, योर शुगर लेवल्स फॉल इन द बॉडी. कैसे बचेंगे आपकी शुगर लेवल डिप ना करें? हैव लॉट ऑफ मीठा विद इट. आप मैंगो शेक के ग्लास के साथ, एक अच्छे मैंगो शेक के हैवी ग्लास के साथ, अच्छे मिल्क शुगर लोडेड कॉफी के कप के साथ हैव दिस टैबलेट वीकेंड टू वीकेंड, 7 days का गैप रख के. जस्ट 400 mg, दैट इज इट. बिकॉज अभी आपको इन्फेक्शन हुआ नहीं है, यू आर जस्ट इन टू द प्रोफाइल एक्सेस फेज, कि आपको हो सकता है कि आप इतने ज्यादा प्रोन है इन्फेक्शन के, आप जाते हैं वहां. सो बस यही कर सकते हैं. इसके अलावा बचाव का और कोई तरीका नहीं है. बचाव तो हमने खुद ही करना है बाय नॉट टचिंग एनीथिंग. बाकी मल्टीवाइटामिन एंड वाइटामिन सी विल कीप योर इम्यूनिटी बूस्टेड. आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगी तो 99% आपको इन्फेक्शन नहीं होगा. सो आई सजेस्ट कि ओनली पीपल हु आर रियली प्रोन टू इट, लाइक धीरेश इज सेइंग कि मेरा पोलन का काम है. बट पोलन का काम है भी अगर धीरेश, तो आई थिंक आई प्रिज्यूम योर एज वुड नॉट बी अबव 30-35 और समथिंग. इफ यू आर इन टू द यंग एज ग्रुप एंड यू हैव नो इन्फेक्शन, आपको कोई भी हाइपरटेंशन, डायबिटीज, कोई थायराइड, कोई भी ऐसा इन्फेक्शन नहीं है जिससे आपकी इम्यूनिटी वीक हो, तो आपको गोली खाने की, HCQ खाने की कोई जरूरत नहीं है. सो दैट इज देन यू आर नॉट प्रोन टू इट, यू आर हैविंग अ मल्टीवाइटमिन्स. ओके मैम, तुम मास्क क्यों नहीं लाया? सर मैं हले ना घर बैठी हूँ, तो फिर घर की करना मास्क ला के दसो. हम घर में तो मेकअप कर ही लेंगे, राइट? ओके ओके, मेरे पीछे छिपके लिए है. ओके, कोई टेंशन नहीं है, मैं इसके बाद पोस्ट कर दूंगी. आई जस्ट रिसेंटली कल या परसों किल्ड छिपकली. आई एम नॉट अफ्रेड ऑफ छिपकली. सो यार, डेड बॉडीज हैंडल करते थे, छिपकलियों से क्या डरना. हाय शेरी, दैट्स माय कजन सिस्टर श्रेया अरोड़ा फ्रॉम पानीपत. हाउ आर यू? ओके, सो एनी मोर क्वेश्चंस यू हैव, एनीवन वांट्स टू नो एनीथिंग मोर अबाउट इट? थैंक यू फॉर सच लवली हार्ट्स. आई हैव अ क्वेश्चन फ्रॉम धीरेश. ओके, जिन्हें पोलन ग्रेन का सबको पता ही नहीं होगा, वो तो है ही, बट क्या करें, जो बीमार होगा उसके बाद ही उसको कुछ पता चलेगा. प्लाज्मोडियम पैरासाइट जीनोम, आर यू फ्रॉम मेडिकल बैकग्राउंड धीरेश? यू सीम टू हैव अ लॉट ऑफ नॉलेज ऑन सच थिंग्स. ओके, बंगाल केमिकल्स इन कैलकटा मैन्युफैक्चर्स हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन सिंस प्री इंडिपेंडेंस एंड गवर्नमेंट वॉज जस्ट टू द वर्स्ट टू क्लोज इट इन 2020. ऑब्वियसली बिकॉज HCQ हैज बीन सेंट टू US. हैव अ लुक, ऑलमोस्ट 20 million डोजेज ऑफ द ड्रग इज बींग ट्रांसपोर्टेड हियर एंड देयर इन द डिफरेंट कंट्रीज. Why? Because इसकी प्रोडक्शन ही बहुत कम थी. इंडिया को ही लगता था ये बननी चाहिए और पुरानी कंपनियां बना रही थी इसको, ठोक के बना रही थी. एंड नाउ इट्स वेरी गुड. हेल्थ केयर वर्कर्स, पुलिस पर्सनल, पीपल हु आर गोइंग आउट ऑन रेगुलर बेसिस, जो अपने काम पे अब रेगुलर शॉप्स पे जाना शुरू हो गए, एनी वन हु इज गोइंग टू देयर वर्क इज प्रोन टू इन्फेक्शन. एंड HCQ कैन एक्चुअली बी यूज एज अ प्रोफाइल एक्सेस. ओके, what is the role of vitamin C? I have already talked about it. Hi Vivek, how are you? Hope you are doing good. Vitamin C is an immunity booster. अगर आप vitamin C की गोली नहीं खाना चाहते, आपको गोलियां खाना पसंद नहीं है, तो in that case, please add vitamin C in your diet. नींबू, lemons, oranges, add such things in your diet which will actually enhance your immunity. जिसकी immunity strong होगी वो automatically infection को बहुत easily fast करेगा. झुमका गिरा रे, okay. इंडिया के बाजार में, ओके दैट वाज अ ओके निक, ओके नाइस कमेंट. ओके, हाय राहुल, हाउ आर यू? सो प्रियंका इज आस्किंग मी, इज इट रिकमेंडेड टू ऑल और ओनली टू द वर्कर्स एज पर द गाइडलाइंस बाय ICMR, इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च? इट इज ओनली रिकमेंडेड, द HCQ डोज इज ओनली रिकमेंडेड टू हेल्थ केयर वर्कर्स. बस
जो ऑफिशियल गाइडलाइंस हैं, पर ऑफिशियल तो बहुत चीज़ें होती हैं. अब somebody is talking about सिगरेट, सिगरेट के डब्बे में भी लिखा होता है कि सिगरेट स्मोकिंग इज इंजूरियस टू हेल्थ, इट किल्स, इट कॉजेज कैंसर. बट डज दैट मीन कि पीपल आर नॉट स्मोकिंग? पीपल आर स्मोकिंग. सो दैट इज द सेम लॉजिक प्रियंका. इफ एच सी क्यू हैज बीन प्रोफाइलैक्टिकली गिवन ओनली टू हेल्थ केयर वर्कर्स, बट इट्स योर और योर फिजिशियंस कॉल बेसिकली, आप अपने फिजिशियन से बात करें अगर वो आपको रिकमेंड करते हैं, अगर आप उस ऐसे सेटअप में काम करते हैं जहां आपका एक्सपोजर है इन्फेक्शन को, जैसे somebody was talking about pollen allergy, Dheeresh is talking about that, and he is highly prone to get an infection, so he must get it in written with his physician or doctor, and he should have a tablet on a Sunday basis. तुसी without makeup भी बड़े सोने लगते हो. Thank you so much, Mohit. Thank you. Okay. I already explained vitamin C role, Vivek. Suggest me some drug or medicine जो मुझे आपके जैसा okay pretty बनाए. कोई बात नहीं, उसके लिए कुछ करना नहीं पड़ता यार, ये जेनेटिक्स है. एवरीवन इज वेरी प्रिटी इन देयर ओन स्किन. आपके पेरेंट्स जितने प्रिटी हैं आप उतने उनसे ज़्यादा यू नो लाइक 15-20 टाइम्स प्रिटी निकल. तो माय पेरेंट्स आर अ वेरी गुड लुकिंग कपल, सो दैट इज व्हाई प्रोबेबली आई एम ब्लेस्ड बाय गॉड एंड आई बिलीव इन गुरु जी. सो प्रोबेबली आई एम ब्लेस्ड टू हैव सच अ नाइस प्रिटी फेस बिकॉज ऑफ माई पेरेंट्स एंड माई ग्रैंड पेरेंट्स, एवरीवन इन द फैमिली लाइन. सो दैट इज वाई. Okay, I'm currently posted at not engaged in research project. You are posted in a research project. Cigarette छोड़ने के लिए क्या किया जाए? बहुत कुछ करना पड़ता है सिगरेट छोड़ने के लिए. Seriously, you can actually DM me on that. I'll tell you. Can you again spell the tablet name? Yes, it is hydroxychloroquine. HYDRO hydroxy XY chloroquine CHLO QINE, I think. बिना लिखे बताना मुश्किल है. एच सी क्यू हम कहते हैं उसको. वी कॉल इट एच सी क्यू हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन 400 mg टैबलेट. बट इट हैज टू बी रिटन और प्रिस्क्राइब्ड बाय योर फिजिशियन. आई एम नॉट राइटिंग यू ओवर हियर, बट प्लीज गो एंड सी योर पर्सनल डॉक्टर एंड गेट इट रिटन. गोली ऐसे बड़े आराम से मिल जाएगी, बट इट्स बेटर टू पुट इट ऑन राइटिंग बिकॉज ऑब्वियसली आपका उससे पहले चेकअप होगा एंड इट्स इम्पॉर्टेंट कि आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है. ओके डॉक्टर, बट पंजाबी चटनी. यस आई एम अ पंजाबी. यस आई एम अ पंजाबी. बरेली इज ऑल्सो इन इंडिया, वेरी टू, आई नो दैट. ओके आई स्पीक पंजाबी वेल. माई पेरेंट्स आर पंजाबी. यस माई मदर इज फ्रॉम दिल्ली एंड शी इज अ पंजाबी. माई फादर इज फ्रॉम शिमला एंड ऑब्वियसली ही इज ऑल्सो पंजाबी. सो यस इट्स अ गुड स्पोकन लैंग्वेज, बट ठीक है थोड़ी आदत कम हो गई है. ओके I'm sorry, किन्नू कहा कि पंजाबी फैमिली च बॉर्न हो जाए. सॉरी आई कुडंट गेट योर कमेंट. एनी वेज थैंक यू फॉर सच लवली कॉम्प्लीमेंट्स. एनी वन हैज मोर डाउट्स? आई एम मिसिंग ऑन सम चैट्स. वॉट डू यू थिंक मैम, ऑल दोज वैक्सीन बींग मैन्युफैक्चर्ड लाइक वन ओके विल हेल्प इन फाइटिंग कोरोना? ओके हाई विश्वराज, हाई हाउ यू? Okay, hi Gary, you guys are joining late. I'm almost about to go. Hi Sanju. So basically, the vaccines are still under trial. बहुत trials चल रहे हैं. Remdesivir पे चल रहा है. There are a lot of things. ये basically leprosy drugs हैं, सारी antiviral drugs हैं. And जितने भी patients enroll हुए हैं US के अंदर या UK के जितनी भी guidelines के अंदर जितने patients enroll हुए हैं, they are young patients who are actually patients and who are being given a major sum of money. To get enrolled into it because it's a major risk. किसी भी वैक्सीन ट्रायल में जाना मतलब it's risky for your life basically. So we should, I am really thankful to them because obviously अगर ते कोई ट्रायल नहीं लेगा तो कैसे कोई बचेगा. Thank you for such lovely hearts. But the vaccine status is still very very unclear. हमारे पास जितनी भी reportings आ रही हैं अभी US से, most of the reportings are on HCQ. What we have as such. Remdesivir और ये सारी की सारी वैक्सीन आर स्टिल अंडर ट्रायल एंड प्रोबेबली बाय सेप्टेम्बर वी एक्सपेक्ट द फर्स्ट लॉट टू कम. पर वो फर्स्ट लॉट आते ही हमारे में से किसी को नहीं मिलना. द फर्स्ट लॉट हैज टू बी टू द पीपल हु आर एक्चुअली सफरिंग. सो बहुत लंबा प्रोसेस है. अगले साल के मिड में कहीं जाके प्रोबेबली इंडिया में आपको वैक्सीन मिलेगी. तो तब तक क्या करें? तब तक तो सिर्फ सेफ रह सकते हैं. सेफ्टी इज सिक्योरिटी बेसिकली ऑफ योर फैमिली, ऑफ मेनी पीपल अराउंड यू, योर you know your kids, everyone around you, your co-workers, your employees. So just take care of your health. Okay, so I hope, I think most of you are
ओके चंगा जी, जय गुरु जी. अच्छा यूर जय गुरु जी फॉलोअर. ओके जी जय गुरु जी मोहित. आई नेवर न्यू दैट, आई एम सॉरी. ओके सो यस, आप कुछ और पूछना चाहते हैं? अदरवाइज आई कैन जस्ट एंड द सेशन. एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल रम टॉम RUMTOM ऑन यूट्यूब. फॉलो तो करते नहीं, सब्सक्राइब तो करते. So guys, I'm sorry I had to go. Suddenly there was some glitch in the connection. So I really hope you have liked this interactive session on living with Corona. So, aaj ke liye, I think any more queries or doubts you have, you can let me know. And otherwise, we can wind up. Kuch bhi aapko aur puchna ho, you can DM me on my Insta at RumTomRumi, where you are communicating with me right now. Hi Anmol. So I have few people back. आपके मन में कोई और चीज हो, एनीथिंग यू वॉन्ट टू नो, प्लीज लेट मी नो ऑन अ QA बेसिस, एंड अदरवाइज वी कैन रैप अप. बताए एनीथिंग यू वॉन्ट टू नो. लॉट ऑफ स्माइलीज पुरुषोत्तम. ओके थैंक यू, थैंक यू फॉर सच लवली हार्ट्स. आई होप आई कुड हैव क्लियर्ड, आई वुड हैव बीन एबल टू एक्चुअली क्लियर सम ऑफ योर डाउट्स. कुछ मैंने आपकी, वट डू यू से, मेरी हिंदी थोड़ी सी डिस्टर्ब सी है, सॉरी, आपके डाउट्स कुछ मैंने क्लियर किए होंगे. सो अगर स्टिल यू हैव एनीथिंग इन योर माइंड, आपके कुछ और प्रॉब्लम्स हैं, तो लेट मी नो, डी एम मी, एंड आई कैन स्टिल गाइड यू ऑन दैट. एंड प्लीज सब्सक्राइब द चैनल. ओके प्लीज, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोज बनाने में, एंड विद अ किड एंड लॉट ऑफ हॉस्पिटल एंड वर्क एंड एवरीथिंग, it gets difficult man. So I really would love, hi how are you, is that my Masi Simmi, Simmi Masi, yes it's my Masi, yes yes. So okay Jayendra, hi, I'm good, I'm fine. Okay my mom is also joining in. Lot of waves I have, oh my god. So jokes apart, kuch aur kisi ne puchna ho to please let me know. And लाइफ पर ज़्यादा लोग हिंदी सुनना पसंद करते हैं. हाँ आई एम ट्राइंग एंड इम्प्रूविंग, पंजाबी बेटर है मेरी थोड़ी हिंदी से, बट स्टिल सबको नहीं आती, सो दैट इज़ वाई. थैंक यू फॉर द कॉम्प्लीमेंट्स जी अंदर. सो एनीथिंग एल्स, अदरवाइज यू कैन से बाय टू मी, एंड यू वॉन्ट टू नो समथिंग तो दसो, फिर आई टेल यू द आंसर इफ आई नो. ओके विक्रम हैज सब्सक्राइब माई चैनल, थैंक यू सो मच, थैंक यू. सी देर आर गुड फॉलोअर्स जो बात सारी सुनते हैं आपकी. ओके थैंक यू फॉर सच द, ओके थैंक यू फॉर द मोटिवेशन कोरोना स्पीच. ओके यस, एंड प्लीज मोटिवेट एवरी वन अराउंड यू. सो आई थिंक आई कुड हैव हेल्प यू इन योर डाउट्स. जो एक आसपास विशियस सर्कल बना हुआ है हमारे, कि बाहर निकलें कि ना निकलें, निकलें बाहर जरूर निकलें, काम पे जाएं, बस प्रिकॉशंस लें, बिकॉज 99.9% our age group will survive. People above the age of 55-60 are at major risk. So please be careful for your parents, for your grandparents. It's been a long time, sorry. So just be careful for all the elderly group in your family, all the people जिनको भी कोई infection है, और अपने बच्चों के लिए, सबके लिए थोड़ा cautious रहे, बस precautions रखें. इसके अलावा हमने कुछ नहीं करना, कोरोना ही है, कैंसर नहीं है. सो इट इज एज सिंपल एज दैट. एंड थैंक यू फॉर द इन्फॉर्मेशन ऑफ पापा, थैंक यू फॉर द कॉम्प्लीमेंट. ओके ओके थैंक यू नारायण जी. ओके हाय प्रदीप, यू ज्वाइनिंग लेट और यू वर पहले भी इन द सेशन. ओके हाय, व्हाट इज योर नेम, ओके दिस वेल विशर. ओके हाय धालीवाल, how are you Dhaliwal Singh. okay so basically I think I've cleared all your doubts on finger notes. बस अपना ध्यान रखें, अपनी फिंगर टिप्स साफ रखें, आसपास खांसने वाले लोगों से दूर हो जाएं, नहीं दूर हो सकते तो मास्क पहने अपने पास डेफिनेटली. हाय मासी, माय छोटी वाली मासी इज ऑल्सो देयर, हाय मीनू मासी. सो द फैमिली इज जॉइनिंग इन नाउ, सो थैंक यू मां, थैंक यू. So thank you for such lovely compliments, and please keep a simple corona kit. जैसे first aid kit होता है वैसे corona kit in your house की बिल्कुल entry पे, in your car, sanitize your car well. Your car is a major source of infection in this time, because आपकी गाड़ी कोई और धो रहा है, आप नहीं wash कर रहे उसको, और cold water से धुल रही है आपकी कार,
सो इट इज अ मेजर सोर्स ऑफ इन्फेक्शन. अपने प्लीज हाय मैम हाउ आर यू ओके एंड सो बेसिकली ओके हाय टू ऑल द न्यू पीपल. हाय मिस्टर जावेद. हाय निश. ओके हाय परमार. सो आपने यही सब कुछ करना है, बस सैनिटाइज करें हाथों को. अगर आपको लगता है अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर से आपके हाथ बहुत खराब हो रहे हैं, प्लीज वॉश करें उनको. सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, दूर दूर रहें लोगों से 3 to 5 feet तक. जिनका आपको पता है दे आर फाइन, योर फैमिली मेंबर्स ओके, डू गुड टू देम, बी विद देम. बस अपनी कार का बिल्कुल ध्यान रखें, इट्स अ मेजर सोर्स ऑफ इन्फेक्शन. पंजाब के हिडन जितने हमारे पास केसेस हैं उसमें काफी केसेस रिपोर्टेड आर थ्रू द व्हीकल्स. So be careful with your vehicles because XYZ is cleaning your vehicle. Be careful with your gate and door knobs. इनको एक बार या दो बार दिन में sanitize जरूर करें with your sanitizer or homemade sanitizers. Wash your hands off and on. Anything, कुछ भी कर रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, अपने हाथों को साफ रखें. बस stay home is the right thing, but सारा दिन लोग नहीं, सारे लोग नहीं घर रह पा रहे. Doctors, as I said, bankers, police people, some of the important factory people, industry people who have pharma industries, chemist people, all these people who jinko bahar grocery shop holders, petrol pump holders, inko bahar jana pad raha hai. They can't stay home na. So basically apna dhyan aap khud hi rakhenge ye basics karke, aur corona kit karke ek chhota sa box apne car mein zarur rakhe wherever you travel. Apne laptop bag mein rakhe. That kit should have one small sanitizer, जो refillable होता है. It should have a pair of gloves. It should have a good mask, extra mask अपने साथ रखें, because आपका mask कहीं भी tear off हो सकता है. And a pair of disinfectant wipes. बस ये चार item उसमें होना बहुत जरूरी है. That is it. And goggles, yes you can wear, but goggles is also a source of infection. Suddenly आपने उतारा, आपने ऐसे किया. If you are good to go, अगर आप अपने इस आदत को छोड़ देंगे कि मैंने आंख में हाथ डालना है. Some people have a bad habit of picking nose also. So that kind of things, पक्का फंस जाओगे. अपनी आंख, नाक, मुंह कहीं पे don't touch it. So basically यही आपने major चीजें करनी है. And cough sneeze in your elbow, एक multivitamin, एक vitamin C every day in your diet, and stay safe, eat healthy, exercise, meditate. कुछ नहीं होगा, कोरोना नहीं होगा, हमें नहीं होगा, हमारे आसपास वालों को हो सकता है. Because we are young lot, we are a carrier to most of the infections. We need an oximeter at home. Oximeter you can keep, it's a very simple device, हम finger पे लगाते हैं. I'm sorry I could have shown you a moment like 5 minutes back when I got offline. Oximeter इतना सा छोटा सा device आता है, you just put it on your finger, वो आपकी oxygen levels दिखाता है. And basically oxygen levels आपको guide करती हैं कि आपकी oxygen deteriorate तो नहीं हो रही, but वो सबके पास नहीं है. बहुत ही simple instrument है, it's just 1000 rupees instrument. But हम as doctors, हमारे घरों में तो ये आम पड़ा होता है. बट अगर आपको लगना शुरू हो जाए, या 7th या 8th डे आपको लगना शुरू हो जाए आपके अपने घर में कि मुझे ब्रेथलेसनेस हो रही है, मुझे डिजनिया हो रहा है, मुझे सांस लेने में डिफिकल्टी हो रही है, तो इन दैट केस प्लीज वेयर अ ऑक्सीमीटर ऑन द 5th or 6th डे एट योर प्लेस अगर आपका है. और आपको रीडिंग बताएगा आपकी नॉर्मल ऑक्सीजन लेवल्स 90% से ऊपर होनी चाहिए. छोटा सा डिवाइस है, ऐसे ऐसे से उसमें पल्सेस आती हैं, उसमें ऑक्सीजन का रेट आता है. 90 to 100% इज नॉर्मल. 90% से नीचे अगर आपकी ऑक्सीजन लेवल्स है, दैट मीन्स यू आर एट रिस्क. आपकी लंग्स में कोई इशू है, यू आर नॉट ब्रीदिंग एट द एग्जैक्ट रेट वांटेड. आपको एक मिनट में कुछ अमाउंट ऑफ ब्रेथ्स हम सब लेते हैं. वी यूजली से 72 बीट्स पर मिनट होता है, जैसे दैट्स द वे द हार्ट बीट्स. वैसे ही हम कैलकुलेट करते हैं हमारा रेस्पिरेटरी रेट, इट्स 18 to 20 ब्रेथ्स पर मिनट. ऐसे करके आप कितना सांस ले रहे हैं बेसिकली. अगर वो आपकी ब्रीदिंग रेट ज्यादा है, 18 से 20 है, इस तरह का है, तो दैट मीन्स आपकी सांस बड़ी फूल रही है. अगर वो कम है ब्रीदिंग रेट आपका, आर आर रेस्पिरेटरी रेट कम है, दैट मीन्स आपकी सांस कम कम हो रही है, धीरे धीरे चल रही है. कैसे करेंगे वो, ऑक्सीमीटर से हम एज डॉक्टर्स चेक करते हैं. पर काफी लोगों के घर में आजकल आम पड़ा हुआ है, जैसे बीपी अपरेटस पड़े होते हैं. इफ यू कैन अफोर्ड इट, इट्स वेरी सिंपल, 1000 rupees का एक सिंपल इंस्ट्रूमेंट है. हाय साहिल, हाउ आर यू. हाय जसन. सो बेसिकली हाय नितेश. सो यू कैन बाय दैट इंस्ट्रूमेंट एंड कीप इट एट योर प्लेस. अगर आपको सिम्टम्स आते हैं 5 to 6 days में, आपको ब्रेथलेसनेस फील होती है, ऑफ गेटिंग ड्राई कॉफ, ड्राई थ्रोट के 3-4 दिन बाद आपको ब्रेथलेस लग रहा है, तो ऑक्सीमीटर आपकी रीडिंग्स जो है 90-91 शो करेगा. उसके एक आधे दिन बाद 88-89 शो करेगा. सो दैट मीन्स कुछ प्रॉब्लम है. सो दैट इज वॉट ऑक्सीमीटर इज. सो आई थिंक मोस्ट ऑफ द डाउट्स आर क्लियर. एनीथिंग एल्स एंड अदरवाइज वी कैन रैप अप. हाय ध्रुव, हाय वीरू.
So I hope you would have loved my effort, and I could have guided you really well. As a doctor, that's my duty, and I can really encourage you all. You can go outside, daro mat, but be precautious. Precaution is better than landing up in a hospital ICU, and ICUs mein bed bhi nahi milte. It has to be that bad in India. And July, we expect a lot of surge, bahut zyada surge we expect in July in India, specifically in Delhi. Specifically in Delhi, we expect a lot of surge in Delhi in July because of the temperature change, sudden temperature change. So please be very careful. Your car, your gate, your doorknobs are your major enemies right now. लोगों से ज्यादा खतरनाक आपकी अपने घर की चीजें हैं जो घर के बाहर है. तो केयरफुल ऑन दैट. शूज अपने बिल्कुल बाहर उतारे, बिकॉज रोड पे एस्फाल्ट पे इट इज देयर कोरोना फॉर 6 आवर्स. ये बेसिक्स अपने घर के फॉलो कर लें, इससे ज्यादा कुछ नहीं करना. यू आर गुड टू गो एनी वेयर. जहां मर्जी जाओ, मॉल्स खुल जाएंगे, मॉल्स भी जाओ. ठीक है. सो आई होप एवरीथिंग इज क्लियर. प्लीज डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल रम टॉम RUMTOM. एंड कीप ऑन गिविंग सो मेनी लव्स एंड हार्ट्स एंड अफेक्शन टू मी. I'm really happy that so many people joined in. Thank you so much. Sonu, you're really late. I'm sorry, I'm going off. So you can see the IGTV now. I'm really sorry. So I hope I've cleared most of your doubts. Take care. Have a wonderful day. And stay blessed. Right? So take care. Bye-bye. Take care. Ciao, ciao. Love you all. Bye.